क्या आप जानते हो, नेचर आपसे बात करती है, बस हम सुनना भूल गए। मैं हूं आमला, विटामिन सी का खजाना, इम्यूनिटी का असली राजा। मैं आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग करता हूं, हेयर फॉल कम करता हूं और स्किन को नेचुरल ग्लो देता हूं। मैं हूं हल्दी, इन्फ्लेमेशन का दुश्मन। मैं हूँ तुलसी, हर सांस को पवित्र बनाती हूँ। स्ट्रेस, मुझे याद करो। आयुर्वेदा सिर्फ दावा नहीं, एक जीने का तरीका है। प्रकृति हीलिंग स्टूडियो में आपका स्वागत है। यहाँ प्रकृति बोलेगी और हम सीखेंगे स्वस्थ जीना और खुश रहना।